मित्रों नमस्कार। आज हम आपको डायबिटीज, पाचन क्रिया, अपच और गैस वगैरह इसके विषय में बात करते हैं। एक गिलास गुनगुना पानी लें, उसमें एक नींबू निचोड़ लें और एक चम्मच शहद मिलाकर लगातार 15 दिन पीने से पाचन क्रिया दुरुस्त होती है और खून साफ होता है। खांसी, कफ, गैस, डायबिटीज और सर्दी जुकाम, ब्लोटिंग तो ठीक होते ही हैं, ये तो ठीक हो ही जाएगा। और बहुत सी बीमारियां इससे ठीक होती हैं। ये इनके लिए रामबाण है। बस।